कर दें कफ सिरप तस्करी का मामला। सिरप मामले में एसआईटी ने बड़ी कार्रवाई की है। कई जगहों के अवैध संपत्तियों पर शिकंजा कसा गया है। सोनभद्र एसआईटी ने अभियान तेज कर दिया है। वाराणसी में कफ सिरप तस्करी मामले में सोनभद्र एसआईटी ने कार्रवाई तेज कर दी है और इस दौरान सबसे पहले शिवपुर स्थित भरलाई में एक आवासीय प्लॉट को सीज करेगी। इसके अलावा जगदीशपुर, पिंडरा और मड़ौली में अवैध संपत्तियों को सीज करने की योजना है। एसआईटी की कार्रवाई जल्द ही पूरे वाराणसी में नजर आने वाली है। मुकदमा अपराध संख्या 11/25 है। एनडीपीएस एक्ट में पंजीकृत है कफ सिरप के संबंध में अवैध तस्करी के। उसी सिंडिकेट के पूरे खुलासे के बाद ये जो किंग पिन है ये शुभम जायसवाल जी और उनके पिता भोला जायसवाल जी द्वारा सैली ट्रेडर्स स्थापित करके ये पूरा कारोबार किया गया था। तो हम लोग पहले 28 करोड़ 50 लाख की संपत्ति सोनभद्र पुलिस द्वारा जब्त की जा चुकी है माननीय न्यायालय के आदेश से। और फिर इसमें एक प्रावधान होता है धारा 68 है एनडीपीएस एक्ट का, जिसके तहत हम लोग संपत्ति को निरुद्ध करते हैं और उसी के अंतर्गत आज ये 7 संपत्तियां और एक्स्ट्रा चिन्हित करके जायसवाल के पिता भोला जायसवाल को कोलकाता से सोनभद्र की पुलिस टीम ने गिरफ्तार कर तफ्तीश जारी की और छानबीन में शुभम जायसवाल के पिता भोला जायसवाल के से कमाई गई जो काली कमाई थी उसको एक एक जगह पे छानबीन करके वह जो सोनभद्र की पुलिस टीम है वो पहुंची। और देखिए आज भरलाई में एक सोनभद्र पुलिस की तरफ से एक कार्रवाई की गई है। देखिए किस तरीके से आके एक पोस्टर जारी करके जनपद सोनभद्र कोतवाली रॉबर्ट्सगंज संपत्ति निरुद्ध के एनडीपीएस की धारा 68 ऐप के तहत आज ये कार्रवाई की गई है। और सोनभद्र की जो पुलिस टीम है वो यहाँ पर पहुंची और ये वही वो जगह है जो शुभम जायसवाल ने अवैध काली संपत्ति से कमाई थी। और ये देखिए किस तरीके से उसके जो रसूख थे शुभम जायसवाल अधिकता लिखता था, तो ये उसकी ये संपत्ति है। और ये आज करीब सोनभद्र की जो पुलिस टीम पहुंची है वो करीब 7 करोड़ से ऊपर जो संपत्ति है उसको सीज करके कार्रवाई कर रही है और 7 जगहों पर वो कार्रवाई करेगी और किस तरीके की यहाँ की कार्रवाई है उससे करेगी। और देखिए किस तरीके से यहाँ पे सोनभद्र की पुलिस टीम चपका चस्पा कर रही है और किन किन जगहों पर वो पहुंचेगी। और जो सोनभद्र की टीम है वो लगातार कार्रवाई कर रही है। दूसरी बार सोनभद्र की जो पुलिस पहुंची है वो करेगी और भोला जायसवाल की जितनी संपत्ति है चाहे कार हो या फिर जो जगह है उन सब जगहों को आज इकट्ठा करके बैंक से खातों से लेकर सभी जगहों पर पूरी तरीके से जानेंगे आज किस तरीके से ये संपत्ति कुल कितने की संपत्ति है। ये इनकी लगभग 6 करोड़ की संपत्ति आज सीज किया जा रहा है, जिसमें एक संपत्ति तो भरलाई की है और 5 संपत्तियां इनकी जगदीशपुर पिंडरा में है, एक मड़ौली में है, अचल संपत्ति है और 4 इनके वाहन हैं और करीब 70 लाख रुपया इनके अकाउंट में वो किया जा रहा है। लगभग अकाउंट वाला इनके 71 लाख है, 70,99,000 है, वो सीज किया जा रहा है। किया जा रहा है कुल कितने जगहों पर इनके ऊपर आज ये कार्रवाई हुई? आज इनके अचल संपत्ति जो है 7 जगहों पे है, इनके 7 जगह कार्रवाई कर रहे हैं। बिल्कुल देखिए सोनभद्र की टीम पहुंची है, 7 जगहों पर रेड मारेगी, लेकिन जो पहली कार्रवाई है वो शिवपुर के थाना क्षेत्र के भरलाई में है। और ये रसूख खान बता रहे हैं गेट पर जो नाम है शुभम जायसवाल यानी कोडिंग कफ सिरप का वो माफिया जो इस वक्त देश से बाहर है, लेकिन इसका रौब इतना था कि अधिवक्ताओं को के सहारे अधिवक्ता लिख करके जो संपत्तियां होती थी कैसे वो अर्जित करता था। और कोडिंग कफ सिरप का जो मामला इसमें देश की सुर्खियां बनी हुई है वो। लेकिन आज जिस तरीके से सोनभद्र की टीम दूसरी बार पहुंची, एक बार कार्रवाई की, लेकिन आज शिवपुर के भरलाई में ये पहली कार्रवाई आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि जो सोनभद्र की टीम है वो पहुंची है, लगातार कार्रवाई कर रही है। और कार्रवाई करके और भी जो उनकी संपत्तियां है, चाहे बैंक के खाते की बात कर दे जो 71 लाख रुपया है या फिर उनकी जो लग्जरी कारें हैं, उन सब चीजों को जब्त करने के लिए सोनभद्र की टीम जो है वो वाराणसी पहुंच चुकी है। वाराणसी से लवकेश पांडे, प्राइम न्यूज। लवकेश हमारे साथ में लगातार जुड़े हुए हैं। लवकेश, क्या कुछ अपडेट की कार्रवाई कहां तक पहुंची है?
सिर्फ मामले में सोनभद्र की टीम जो है वो लगातार कार्रवाई कर रही है। दूसरी बार भोला जायसवाल जिसको सोनभद्र की टीम ने कोलकाता से गिरफ्तार करके तफ्तीश जारी की, तो तफ्तीश जारी कर उसके बाद जब छानबीन में आए तो देखिए किस तरीके से जनपद सोनभद्र की जो कोतवाली रावत की टीम है वो यहाँ पर पहुंची और भोला जायसवाल की जो संपत्ति है और जो आवासीय प्लाट आप देख लीजिए जहाँ पे पोस्टर चस्पा हुआ है उस पोस्टर को उन्होंने जब्त कर लिया है। हमारे साथ प्रणब प्रसूर जी है जिनकी अध्यक्षता में यहाँ पे पहुंची हुई टीम, उनसे जान लेते हैं आज कुल कितने संपत्ति की इनकी जब्त की गई है और किन किन जगहों पे हुई। आज कुल 6 करोड़ की संपत्ति जब्त हुई है और ये 7 प्लाट हैं जिसमें से 2 आवासीय हैं और एक मड़ौली में है और एक ये भरलाई का है और जगदीशपुर पिंडरा में 5 प्लाट है। तो मड़ौली है प्लाट। लवकेश अपने फ्रेम को प्लीज अनम्यूट कीजिएगा। करीब 76 प्लाट जगदीशपुर के जो 5 प्लाट उसमें 46 लाख के 3 प्लाट हैं और 60 लाख के 2 प्लाट। तो ये कार्रवाई है और वाहन है 4 वाहन है, तो एक फॉर्च्यूनर है और एक नई कार है, 2 टू व्हीलर है। तो देखिए लगातार ग्राउंड जीरो पर लवकेश जुड़े हुए हैं और मामले में एसआईटी कार्रवाई भी कर रही है। कई जगहों के अवैध संपत्तियों को कार्रवाई के अधीन लाया जा रहा है। मामले में एसआईटी बड़ी कार्रवाई कर रही है। कई जगहों के अवैध संपत्तियों पर शिकंजा कसा जा रहा है। कब सिर्फ तस्करी का मामला है, कई जगहों के अवैध संपत्तियों पर शिकंजा कसा गया है। इस बीच आपको वाराणसी से ये अहम तस्वीरें दिखा रहे हैं और इस दौरान ग्राउंड पर एक्टिव है। शुभम जायसवाल की सभी संपत्तियों पर चाबुक चल रहा है। चलिए लवकेश, बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ में जुड़े।